when I look to the sun, I remember the sun who does that for us all. Because of the love, man, it's lit. I can't even tell you without this grace and without this love, we're breathing. Upon all this sin we're committing, upon all this fake contribution, upon all the hate in the brethren, man, upon all the lies that I'm telling. Yo, in trials and tribulation, he the king. No matter the situation you were in, the awesome, amazing blessing, he ain't kidding. Show me the one you believe, and I will show you the true coming king. Psalm chapter 103, praise the Lord, my soul and within. Dependable, our God is inflexible, immeasurable, he's credible. Late is not just historical, symbolical, eccentric, daily, a mystical interpretation of love, illogical. Like who loves a guy who's meant to die in hell, but El Shaddai, he's El Elyon, the only one. I am that I am is the only one. Don't be missing from, but be reformed by what you feed, and you'll be stand up like a body. Guns into square up, no more duckings, we cease to fear us. We go back on our knees, he hears us, no more slugging, we have him to spare us. गुड मॉर्निंग गाइज एंड वेलकम टू आवर समर कैंप. आज हमारा डे 7 है, तो आज हम समथिंग न्यू कर रहे हैं. तो एक स्क्विड गेम एक शो था, उसमें से इंस्पायर्ड एक गेम था जिसको यूज करके आज हम एक गेम डाल रहे हैं. तो अब हम आपको दिखाएंगे, अंदर गेम स्टार्ट हो रहा है, तो प्लीज कम और हम आपको कंटिन्यू दिखाते रहेंगे बीच बीच में कि हम क्या क्या कर रहे हैं और एक्टिविटीज. लेट्स गो. When I look to the sun, I remember the sun who does that for us all. Because of the love, man, it's lit. I can't even tell you without this grace and without this love, we're breathing. Upon all this sin we're committing, upon all this fake contribution, upon all the hate in the brethren, man, upon all the lies that I'm telling. Yo, in trials and tribulation, he the king. No matter the situation you were in, the awesome, amazing blessing, he ain't kidding. Show me the one you believe, and I will show you the true coming king. Psalm chapter 103, praise the Lord, my soul and within. Dependable, our God is inflexible, immeasurable, he's credible. Late is not just historical, symbolical, eccentric, daily, a mystical interpretation of love, illogical. Like who loves a guy who's meant to die in hell, but El Shaddai, he's El Elyon, the only one. I am that I am is the only one. Don't be missing from, but be reformed by what you feed, and you'll be stand up like a body. Guns into square up, no more duckings, we cease to fear us. We go back on our knees, he hears us, no more slugging, we have him to spare us. की सेवा कर रहे हैं एक तरीके से. आप लोगों को पता समझता ना ये, यस. तो मैं यही बोलूंगा आप लोगों को, हमेशा की प्रार्थना करते रहो हर समय. अगर आप लोग घर से निकले, आप लोग जब भी खाना खाने बैठे, है ना, क्योंकि बहुत से गरीब लोग हैं. आप लोग ने देखे गरीब लोगों को, कहीं जाएंगे तो उनको खाना भी नहीं मिलता. अपने को सबको मिलता है ना खाना, है ना. हम लोग को कितने ब्लेस्ड है कि हमारे मम्मी डैडी है, ठीक है, हमारे मम्मी डैडी है, हमें खाना दे रहे. पर वो रोड जो मतलब कहीं भी आपको घूमते हुए दिखेंगे, उन लोगों को खाना भी नहीं मिलता, पर हमें मिल रहा है. तो हर चीज़ के लिए जीसस के साथ मिल के प्रार्थना करनी है,
ताकि हम उसके जैसा बनने की कोशिश करें, क्योंकि जब भी हम प्रेयर करते हैं ना, ईश्वर हमारे साथ रहता है ना, ईश्वर हमारी हर एक बात सुनता है। अगर आप लोग बोलेंगे ईश्वर मेरे को ये खिलौना दिला दो, वो जरूर देगा। फिर जो बड़े बच्चे वो बोलेंगे ईश्वर मतलब मेरे को पढ़ाई लर्न नहीं होती है ना, याद नहीं होती, तो आप लोगों को हर समय छोटी सी छोटी बात के लिए भी जीसस को याद करना है, मम्मी डैडी से पहले, क्योंकि वो इम्पोर्टेंट है। आपको भरोसा है ना जीसस पे? अच्छे से नहीं है, फिर से हाथ ऊपर करके बोलो, जीसस पे भरोसा है? Our God is inflexible, immeasurable, he's credible, late is not just historical, symbolical, eccentric, daily, a mystical interpretation of love, illogical, like who loves a guy who's meant to die in hell, but El Shaddai, he's an alien, the only one, I am that I am is the only one, don't be missing from, but be reformed, by what you feed, and you'll be stand up like a body, guns into sclera, up the mud duckings, we cease to fear us, we go back on our knees, he hears us, no more slugging, we have him to spare us. Because of the love, man, it's lit. I can't even tell you without this grace and without this love, we ain't breathing. Upon all this sin we committing, upon all this fake contribution, upon all the hating of brethren, man, upon all the lies that I'm telling. Yo, in trials and tribulation, hit the kingdom. चलिए देखते हैं कि आज ब्रेकफास्ट में क्या है, बताइए दीदी लोग। कचौरी एंड चिप्स, आलू चिप्स। आलू चिप्स और साथ में पीने के लिए क्या है? रसना। Oh my God, रसना तो बच्चों का सबसे ज्यादा फेवरेट है। मैं जानना चाहती हूँ कचौरी को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? कचौरी। तो आज के स्पीकर जो हमारे सेशन के स्पीकर है वो है जॉन एंथनी। तो सबसे पहले तो मैं उनको वेलकम करता हूँ। तो आज आप बताइए कि आज आपने जो सेशन लिए, आपका उसमें इंटरेक्शन में आपका क्या मतलब रिव्यू है, कैसा लगा आपको ओवरऑल बच्चों से इंटरेक्ट करके? अरे मेरे को बहुत अच्छा लगा। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मतलब मैंने पहली बार बच्चों लोगों के लिए टॉक रखा है, तो मैं बहुत खुश था। उन लोगों का जो रिस्पांस था, उन लोगों से बातचीत करके, उनका जो रिव्यू था प्रेयर के प्रति, जो भी कुछ था, मतलब उन लोगों ने एक अच्छा तरीके से रिस्पांस दिए, तो मैं बहुत खुश था टॉक देके। फर्स्ट टाइम था मेरा। बिल्कुल, आपका टॉक तो बहुत बढ़िया था। साथ ही साथ हमको आपका वो एक्टिविटी बहुत अच्छा लगा जो उन्होंने अपना खुद को बनाए थे, वो बहुत ही फनी था। साथ ही साथ बच्चों के लिए रिफ्लेक्शन भी बहुत अच्छा था। उस वो एक्टिविटी कैसे लाया आपने सोच कर? एक्चुअली मैंने भी एक फादर लिंटो से सीखा है वो, क्योंकि हम कितने यूनिक है वो हम अपने एक पेज में उतार सकते हैं, तो वैसे ही इसलिए मैं सोचा था कि बच्चों से एक यूनिक एक्टिविटी करते हैं, वो मेरे को याद आई, इसलिए फिर मैं बोला कि चलो हम अपने आप को बना लेंगे। तो उससे हम सीखते हैं कि हम कितने यूनिक है वो हम अपने पेज में ड्रॉ करके देख सकते हैं। ओके, तो ये आइडिया मैं कॉपी कर रहा हूँ। अब ये आइडिया मैं आगे लेके जाऊंगा, मैं फादर जॉन से सीख के जाऊंगा ये आइडिया। ओके, मजाक करो। तो चलिए पूछते हैं बच्चों से कि आज का समर कैंप का उनका रिव्यू कैसा है। तो आज आपने क्या सीखा और आपको क्या लगा आज? हमको हमेशा प्रेयर करना चाहिए, अच्छी अच्छी बातें सिखाए हमें कि घर में क्या करना चाहिए, हमें रोजरी प्रेयर करना चाहिए, सारी प्रेयर घर में करना चाहिए, नहीं भी होती तो। ओके, वाओ, ये तो बहुत अच्छा किया। और आज जो गेम हुआ था, गेम के बारे में क्या कहना है? तुम्हें कैसा लगा बेटा गेम? अच्छा। अच्छा लगा? तुम स्टैचू हुए थे? यस। कैसे हुए थे बताओ? एक मिनट, और अभी आप बताओ आपको कैसा लगा गेम? बहुत अच्छा लगा मुझे।
हाँ सब लोग डांस कर रहे, फिर एकदम से स्टैचू हो जा रहे। ओके ओके, और जो आज भैया का सेशन था, जॉन भैया का, उसका सेशन, उनका के सेशन तुम्हें कैसा लगा बताओ? बहुत अच्छा लगा मुझको वो सेक्शन। सेक्शन की सेशन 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 कैमरा वहाँ है, वहाँ देख के बताओ। वो सेशन में हम लोग को हमारी ड्राइंग बनाने बोले। अच्छा, सो फिर ह्यूमन बॉडी स्ट्रक्चर बनाया और मेरा फेस बना दिया। बनाया अपना फेस? हाँ। पर उसमें बाल बनने को टाइम नहीं था तो मैंने कैप बना दिया। अरे बहुत स्मार्ट बच्चा है ये तो। और तुमने क्या बनाया? मैंने डॉल बना दी। अच्छा, तुम अपने आप को मतलब डॉल बना के बना लिए? हाँ। चलो अच्छा है। और एक्शन सॉन्ग कैसा लगता है तुम्हें? बहुत अच्छा। इधर आके बोलो, इधर आके बोलो। कैसा लगता है? अच्छा। अच्छा, सबसे फेवरेट एक्शन सॉन्ग कौन सा है तुम्हारा? चॉकलेट और पुरवई। और चॉकलेट, चॉकलेट और पुरवई, तो ये दो की डिमांड है। पुरवई और चॉकलेट, तीन। ओके, तो ओवरऑल सबका तुम्हें एक्सपीरियंस कैसा लग रहा है समर कैंप का? मजा आ रही है कि नहीं आ रही है? बहुत ज्यादा आ रही है। एक महीने के लिए कर दो। एक महीने के लिए कर दे? हाँ। ओके, तो एक महीने के लिए बोला है, डिमांड कर रहे हैं बच्चे की करेंगे, तो हमें एक महीना एक्सटेंड करना है, ठीक है? हाँ। चलिए, जो हमारा समर कैंप हो रहा है तो उसका रिव्यू पूछते हैं हमारे एनिमेटर्स एंड वॉलंटियर्स से। तो आप सबको कैसा लग रहा है, मतलब समर कैंप हमारा कैसा हो रहा है? अभी तक तो अच्छा ही हो रहा है, जितना था सब एक्शन सॉन्ग्स वगैरह, बहुत मजा आता है। बच्चों को तो बहुत एंजॉय करते हैं, और उनको दो ही सॉन्ग्स होना बस, एक पुरवई और एक चॉकलेट, उसके अलावा होना ही नहीं उनको सॉन्ग्स। ये तो बिल्कुल राइट है, अभी कुछ बच्चों ने यही बोले थे कि उन्हें यही गाने होना। और कैसा जो सेशन हो रहे हैं, जो एक्टिविटीज हो रही है, उसमें कैसा क्या कहना? अभी जब से प्रेस स्टार्ट हुआ है डेली वो लोग आते हैं सुबह, एंड दे से प्रेस इन फ्रंट ऑफ द ग्रोटो एंड देन ऊपर जाते हैं, तो मतलब सब सीख गए। इनफैक्ट जब फर्स्ट डे सेकंड डे थर्ड डे था तो इनको साइन ऑफ द क्रॉस तक के लगाना नहीं आता था प्रॉपरली, तो वो भी उनको सिखा दिए। प्लस छोटे छोटे प्रेयर्स, डेली प्रेयर्स, आजकल और बच्चे बोलते हैं कि दीदी हम सुबह उठ के प्रेयर किए, सो दीज आर गुड थिंग्स दैट दे आर लर्निंग। ये तो बहुत ही अच्छी बात है कि ये सब जो हो रहा है। और अभी हमारे बीच में डैरन आए। डैरन, आपका क्या ओवरऑल रिव्यू है? कुछ नहीं, ओवरऑल रिव्यू तो बहुत अच्छा है बाकी सबका, सब बच्चे आ रहे हैं, मेन है पॉजिटिव एनर्जी। दिल की बात ही बोल रहा हूँ मेरे दोस्तों, पॉजिटिव एनर्जी मेरे को बच्चों में बहुत अच्छी लग रही है, क्योंकि कोई बच्चे लड़ रहे नहीं, तो मोस्टली क्या होता है कि बच्चे लड़ते हैं आपस में कि मेरे ग्रुप अच्छा है, तेरा ग्रुप नहीं है। ये बार सब लोग पॉजिटिवली है, सब एकदम कूल है, ऐसी इंजॉयमेंट तो हो ही रहा है बच्चों का, साथ साथ बच्चों के साथ हमारा भी हो रहा है। काम बहुत है लेकिन वॉलंटियर वर्क में, लेकिन अच्छा है। ओके, जो रजिस्ट्रेशन टीम के एक मेंबर है हमारे साथ, उनका रिव्यू कैसा है, कि क्या है आपका कहना? सबसे पहले तो कहना चाहूंगा, हाय मॉम, आई एम ऑन टीवी। और जहाँ तक बातें, ओके, और जहाँ तक बात रजिस्ट्रेशन की, हर दिन नए नए बच्चे आ रहे हैं और बढ़ते ही जा रहे हैं, पेरेंट्स भी है, और पेरेंट्स से इतना चला चाहूंगा, चिल्लर लाओ प्लीज, 500 का नोट मत लाओ, वहाँ खड़े चिल्लर टूटे बहुत प्रॉब्लम जाती है हमें, तो चिल्लर लाइए और प्लीज आइए, प्लीज ऑन डिमांड, इसकी बात को हम ये रखेंगे। और चलिए अभी हम खत्म करते हैं, तो साइनिंग ऑफ, जय हिंद। तो हमारे समर कैंप में जो सबसे बड़े हेल्पिंग हैंड है वो है पापा भैया, तो चलिए पापा भैया के पास चलते हैं अभी हम। पापा भैया आप बताइए, आपको कैसा लग रहा है हमारा समर कैंप? बहुत अच्छा लगा, बच्चे भी अच्छे हैं, सब अच्छा अच्छा एक्टिविटी कर रहे हैं और बहुत एंजॉय कर रहे हैं, डांस वांस बहुत अच्छा लगा है, थैंक यू। अरे थैंक यू पापा भैया, पापा भैया हमारे लिए सबसे बड़े जो हमारे हेल्पिंग हैंड है वही हमारी पूरी हेल्प कर रहे हैं, थैंक यू पापा भैया।